कभी कफ सिरप पीते ही नींद आई है? लगता है सिरप ने कमाल कर दिया, लेकिन असल में वो आपके दिमाग पर असर कर रहा होता है। अधिकतर कफ सिरप में डाइफेनहाइड्रामीन या क्लोरफेनिरामीन जैसे एंटीहिस्टामिन्स होते हैं, जो साइड इफेक्ट में सेडेशन यानी नींद ला सकते हैं। बार बार ऐसी दवा लेने से दिन में नींद आना, कंफ्यूजन और रिएक्शन टाइम स्लो हो सकता है। और ध्यान दें, कुछ लोग इसे नींद की दवा की तरह मिसयूज भी करते हैं, जो बेहद खतरनाक है। कफ सिरप सिर्फ जरूरत और डॉक्टर की सलाह से लें, वरना नींद से पहले नुकसान होगा। ऐसी ही जरूरी मेडिकल बातें जानने के लिए मेड IQ ऐप को सब्सक्राइब करें।